आदमी जो है ना, ड्यूटी पीरियड में था ना, नहीं करना चाहिए। डिप्टी में था ना। हाँ, तब तो उसको पहचान नहीं सका कि ड्राइवर है ना, कहा चला उतार के मार रहा था, उसको पता नहीं है, उसको सब पता है। उतार के मारा गाड़ी। हाँ, काहे कोनो कांड किया? नहीं बता सकते भाई, जहाँ आप है वहाँ हम हैं।